हाँ नहीं वाला। अस्सलाम वालेकुम वीवर की हाल है ठीक हो तबीयत से ठीक है मैं शायद रसूल तुसा वेदे पे साडा यूट्यूब चैनल वैरी मुंडा वीवर बटेरे दे उत्ते फाइनली तौर ते असा पहुंच गए हैं जनाब। बटेरा आ चेक करो बुलेंदा पिया है देखो, क्योंकि मादी दू इनाम बुलेंदा पिया है ता करके बटेरा भी बुलेंदा पिया है। ते वीवर असा वीडियो उसले शुरू करने आए जिसले बटेरे ते पहुंच जाए। अगर घर तो रख ते सारा मुकम्मल शिकार तुहाडे नाल शेयर करिए तो वीडियो जी काफ़ी लॉन्ग हो जानी है। तो उस्मान अज दफी के मैच ते गया है ते जी कैमरा मैनी है वह साड़ी अज इनाम करे सी। तुसा साडे नाल जुड़िया रहना है, वीडियो नू लाइक ते चैनल नू सब्सक्राइब जरूर करना है। तो हुण भाईजान हंटिंग शुरू करेंदे पे बटेरा बुलेंदा पिया तो उसकी करेंगे हंटिंग। सुन लियो मादी वीवर, ज्यादा ना बुला बटेरा टुर पौसी। अच्छा
लग गया हाँ नहीं पता जबरदस्त हो गया। पर बटेरा तो आज लगा है लेकिन बटेरा अजीब किस्म का यार, बिल्कुल छोटा जा। मैं तो आना पता नहीं कोई झिणगे ते प्यों दे या की है। चेक करो ना वीवर, अजीब छोटा जा बटेरा आज सानू शिकार दे विच लगा है। इस नूं कढ के चेक करेने आ बई वीवर। चेक करो ना, झिणगे ते तो नहीं प्योंदा। चेक करो वीवर, चेक करो रेडी सारा बिल्कुल छोटा जा बट। चेक करो, मैं तो लगता है वीवर जिमें झिणगे ते प्यों दे। चेक करो ना, खत शत काला कीती वदा या मुश्का है, लगदा मुश्का यार, गलवा मुश्का। लेकिन इतना छोटा बटेरा आज तक शिकार दे विच मैनू नहीं लगा वीवर, बिल्कुल छोटा जा बटेरा। ठीक हो गया वीवर। वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो चंगी लगे वीडियो नू लाइक, चैनल नू सब्सक्राइब जरूर करना है। मिलने हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो दे विच। इजाज़त, अल्लाह हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।